हेलो दोस्तों, शाम के बज रहे हैं 5:30। दोस्तों आज मैं एक न्यू गेम और बच्चों के साथ लेके आई हूँ। मेरे घर पे 2 बच्चे आए हुए हैं छोटे छोटे, जो एक गेम हमने पहले भी की थी, रोटी खा कर टट्टी जाओ। तो उसमें ये बच्चे थे। तो दोस्तों ये बच्चे जो घर पे आए हुए हैं, ये गेम करेंगे। ये नींबू वाली गेम दोनों एक साथ करेंगे। टाइम होगा 1 मिनट का और ये बैठेंगे, उठक बैठक करेंगे 10 बार। 1 मिनट में 10 बार ये करेंगे और इनका नींबू जिसका पहले गिर गया वो आउट हो जाएगा। और लास्ट में ना एक बच्चे एक आवाज निकाल कर बताएगा और आप हमें कमेंट में बताइएगा कि वो आवाज किस पक्षी की है। ठीक है, तो गाइस बच्चे हमारे ये हैं। हेलो बोलो। हेलो, गुड इवनिंग तो गाइस बच्चे ये हैं हमारे घर। क्या इसमें कंपटीशन चल रहा है ना, आपका चैलेंज है आप दोनों में ये कि नींबू आपका गिरना नहीं चाहिए, जिसका गिर गया वो आउट। ठीक है ना, और जिसके जो जीत गया उसके दोनों नींबू उसी के हो जाएंगे। ठीक है ना। तो बाद में ये बच्चा है जो येलो शर्ट वाला, ये आवाज निकाल के बताएगा एक पक्षी की। तो आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा कि ये कौन सी पक्षी की आवाज है। तो दोस्तों गेम स्टार्ट करते हैं। 1 मिनट के अंदर 10 बार उठना बैठना है और जल्दी फास्ट फास्ट करना है। ठीक है, ओके। मैं 1 2 3 बोलूंगी, फटाफट शुरू हो जाना। ठीक है, आप रख लो मुंह में। उसने भी रख लिया। हाथ नीचे। आपका तो नींबू भाई पहले ही गिर गया। इतनी भी फास्ट नहीं करना कि एक बार में गिर जाए। थोड़ा सा 1 2 3। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो गाइस ये देखो, बड़े वाले का तो पहले ही नींबू गिर चुका था। जो छोटा वाला था देखो ये जीत चुका है और दोनों नींबू अब इसके हो चुके हैं। आप हार गए, कोई बात नहीं, नेक्स्ट वीडियो में फिर जीत जाना किसी में। ठीक है, अब आप कौन सी आवाज निकाल कर दिखा रहे हो, जल्दी दिखाओ। नींबू बाद में उठा लेना भाई, कहीं नहीं जा रहे आप। कौन कौन सी आवाजें आती हैं आपको? वैसे दोबारा सुनाओ सबको। आपको भी आती है? जल्दी दोनों बोलना एक साथ। तो दोस्त हमें कमेंट करके बताइएगा ये कौन से पक्षी की आवाज है। तो दोस्त फिर मिलेंगे ऐसे ही नई वीडियो के साथ, नई गेम के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।